की असली कहानी क्या है? जागरण के मुताबिक क्या है भांगड़ किले की कहानी। ऐसा माना जाता है कि जिस जगह पर इस किले का निर्माण किया गया है वो इन्हीं साधु की थी। ऐसे में साधु ने किला बनाने की अनुमति इस शर्त पर दी थी कि किला या उसके भीतर की कोई भी इमारत उनके घर से ऊंची नहीं होनी चाहिए। अगर किसी संरचना की छाया उनके घर पर पड़ी तो ये किला नष्ट हो जाएगा। भांगड़ का किला डरावना क्यों है? प्रभात खबर के मुताबिक बताया